अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मेरा नाम फराज मलिक है। मैं और मेरी टीम आपकी खिदमत में एक दफ़ा हाजिर हैं। इस वक्त हम कराची की सबसे बड़ी बर्ड्स की मार्केट में से एक लालू खेल वाली मार्केट में मौजूद हैं। हम यहाँ विज़िट करने आए हैं। आइए विज़िट करते हैं। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये इसकी प्राइस बता देंगे आप? सर इस वक्त बजरी के प्राइस चल रहे हैं 480। अगर आप जाल वाले को देते हो, अगर आप बजरी से बेचते हो तो 550-600 रुपये आराम से सेल आउट हो जाते हैं। और इसके अलावा जो फैलों के पट्टे वो इस वक्त प्राइस चल रहे हैं जाल वालों के 1000-1200 रुपये, और अगर अच्छे बड़े प्यारे तो 1400-1500 रुपये। अच्छा सर, आप इसकी तोतों की केयर के बारे में कुछ बता सकते हैं? केयर ये करनी है यार, जो आजकल इस कदर इतनी शदीद गर्मी हो रही है, गर्मी की वजह से इनकी एक आती है ग्लूकोज प्रोटीन के नाम से 300 का डब्बा होता है, वो आपका 2 वीक्स आराम से चल जाता है। वो आपने इनको पानी में जाकर देना है। हफ्ते में अगर आप इनको फीड खिलाते हो पूरे 7 डेज़, तो फिर आप 4 डेज इनको फीड दो, 3 डेज आप इनको बारीक कंगनी दो। मैं भी देखो बारीक कंगनी खिला रहा हूँ। इसके अलावा ये जो इनमें खाती है खारिश की बीमारी, उसके लिए नमक होता है, समुद्री झाग होता है, पत्ता वाला नमक होता है, कैल्शियम आता है, वो आप डालें, बेहतरीन चीज़ है, तो आराम से रहेंगे आपकी। अच्छा, आप इसे शौकिया तौर पर पालते हैं या फिर आपका कोई बड़ा फार्म है? नहीं, मैं इसको शौक ही पालता हूँ और मैं इसको सेल आउट भी करता हूँ। इतना मैंने अपना बिजनेस ही बनाया है, अपना शौक भी पूरा कर रहा हूँ मैं इसको। अच्छा, जैसे अगर आपसे कोई ख़रीदना चाहे तो आप उसको प्रोवाइड कर देंगे? बिल्कुल, मैं इसको यहाँ सेल आउट करने के लिए बैठा। आप अपना नंबर बता दें। मेरा नंबर है 03112588-275। जॉम का नंबर है मेरा 03112588-275। मेरे घर में मैंने अपना पूरा सेटअप लगाया हुआ है। ये जो है मेरे पास बच्चे निकले थे तो मैं अपने पट्टे सेल आउट करने के लिए आया हूँ सारे। थैंक यू सर। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, इन तोतों की प्राइस क्या है? तोतों की मैंने मुनासिब कर दी 300 रुपये का दाना। तो इनकी केयर के बारे में आप कुछ बता सकते हैं? इनको खिलाते पिलाते हैं, इनकी सफाई वफाई रखते हैं। नहीं, मेडिसिन के हवाले से, मतलब इनको बीमारियों से बचाने के लिए या ग्रोथ के लिए इनकी? हाँ, इनकी बीमारियों के बचाने के लिए मेडिसिन है, मगर चलाते नहीं हम लोग। तकरीबन पेनाडोल से ही गुजारा करते हैं। हाँ, क्योंकि मेडिसिन आजकल बहुत ख़राब आ रही है, उसमें और बीमार हो रहे हैं। तो सर, इसमें से आप बताएं कि फिशर जो है उसका जोड़ा कितने का? 300 का ये जोड़ा है। फिशर आपको 1000 रुपये का जोड़ा है। ये ग्रीन वाला ये 2000 का जोड़ा है। सब अलग अलग है। ये 6000 रुपये का है। ये कौन सी नस्ल से बिलोंग करता है? एक लोडेने पसाटा, एक येलो पसाटा। अच्छा, इसके फाइनल प्राइस आप बता दें कितना है? फाइनल प्राइस ही 6000 बताया मैंने। इससे कम में मतलब? इससे कम में तो यही। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये आप तोतों की प्राइस बता सकते हैं? तोतों के मुख्तलिफ प्राइस हैं, इसमें कलर के डिफरेंस सब प्राइस होते हैं। येलो वाले का है 3000 से 3500 रुपये का पेयर है। और ये ब्लू वाला ये भी इतने का, ये 3000-3500। इसमें ये ग्रीन बैठा हुआ है, ये है 4500 रुपये का पेयर। और ये होते हैं फैलो, ये 2200-1800 ऐसे रेट हैं इनके। तो सर, आपका शौकिया काम है या फिर आपका कोई फार्म? ये हमारा शौक भी है और ये हमारा कारोबार भी। हम ले आते हैं इतवार को, टाइम भी पास हो जाता है, कारोबार भी हो जाता है। अगर जैसे आपसे कोई ख़रीदना चाहे तो भेज देते हैं हम उनको, यहीं पर हम ख़रीदते हैं और यहीं पर भेज देते हैं अच्छे दामों। 100-200-500 रुपये रखकर पेयर पर भेज देते हैं, यानी कि हमारा कारोबार भी हो जाता है, इससे हमारा शौक भी पूरा होता है और इतवार की छुट्टी भी बराबर हो जाती है। अच्छा, थैंक यू सर।
वहाँ से आप चेक करते हैं तो वहाँ का आपको कॉन्टैक्ट नंबर या कोई कार्ड लेना बेटा, आप डाल देंगे, ठीक है ना। आपको लोग भी कॉन्टैक्ट करना चाहेंगे। हम यहाँ एक्वेरियम हाउस में मौजूद हैं और आए विज़िट करते हैं कि यहाँ पर क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं। वालेकुम अस्सलाम। सर आप ये जो मछली है यहाँ पर, इसकी आप प्राइस बता सकते हैं? इसकी प्राइस है कि 2000 रुपये। इस मछली का नाम क्या है? एलिगेटर है ना, एलिगेटर। सर ये कहाँ से बिलोंग करती है? सर ये लोग लाते हैं अपने घरों में पालते हैं, उसको हम सेल परचेज करते हैं। और इसकी केयर के हवाले से आप कुछ बता सकते हैं? तो ये है कि भाई इसको एक तो उसका फीड का ख्याल रखा जाता है, फिर पानी का ख्याल रखा जाता है, खाना 24 घंटे में एक दफ़ा दिया जाता है इसको फीड। इसकी वजह से मछली फास्ट रहती है। इसकी मेडिसिन भी होती है, मेडिसिन भी दी जाती है इसको। और इसका जैसे छोटी से छोटी मछली है, इन सब का ये केयर है। बेटा आप यहाँ क्या करने आई हो? होलसेलर पे मछलियाँ लेना है। तो आपने अभी तक कोई मछली खरीदी है? नहीं। आपके घर में इससे पहले कोई है फिश? जी। कौन सी फिश है? गोल्ड फिश। गोल्ड फिश है, अच्छा। उनको आप दाना वगैरह सही दे देती हो? जी। तो नाज़रीन, ये हमारा एक्वेरियम हाउस का विज़िट था। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। तो नाज़रीन, आज हमने लालूखेत की मशहूर मार्केट की विज़िट करी। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आएगी। मुझे और मेरी टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।